हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आई होप सब ठीक होंगे। ये देखिए रैबिट क्या करने की तैयारी में है। इधर परी अपना काम कर रही है। स्कूल का ये एक प्रोजेक्ट मिला है, वो तैयार कर रही है। तो रैबिट उसे परेशान कर रहा है और उसे काट रहा है, पेंसिल को काट रहा है और शीट को भी कट कर देता है। देखिएगा कैसे ऊपर चढ़ के मस्ती कर रहा है और बार बार परी इसको नीचे उतार रही है और फिर चढ़ जाता है ऊपर। फिर कोशिश करता है ऊपर चढ़ने की। और ये देखिए क्या करता रहता है। सारा दिन बस मस्ती इसकी लगी रहती है परी के साथ। परी जब स्कूल जाती है तो मज़े से बेड के नीचे सो जाता है। जब परी स्कूल से आती है तो उसके साथ मस्ती करने लगता है। सारा दिन आपस में मस्ती करते रहते हैं। हमारा रैबिट बहुत ही क्यूट सा रैबिट है, बहुत ही प्यारा सा रैबिट है। अगर ये सो जाता है तो हमें अच्छा भी नहीं लगता है। ये देखिए क्या कर रहा है, फिर से चढ़ गया ऊपर। इसको खा लिया है, कट कर दिया है। और ये देखिए दिखा रही है। ये देखिए क्या कर रहा है, सारी बुक्स के ऊपर चढ़ रहा है और उसको काटने की कोशिश करता रहता है। बैग को भी काटता है। और ये देखो कितना प्यारा बनाया है। अभी देखो क्या कर रहा है, पैरों को चूम रहा है। ये देखो सारा दिन इसकी बस यही मस्ती है, खाना पीना, मस्ती करना, बेड पे चढ़ना। बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा हमारा बनी है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लें। रोज़ाना हमारी रैबिट की वीडियो को देखने के लिए, हमारी रैबिट की मस्तियों को देखने के लिए। ये देखिए भी आ गया और थक के बैठ गया। थैंक यू सो मच।